जी, किचन में आ गई हूँ। अब मैं बनाने लगी हूँ कासिम के लिए चिकन स्टेक्स। ठीक है, ये है मेरे पास बोनलेस चिकन, क्योंकि सिर्फ कासिम के लिए बना रही हूँ तो इसलिए ये मतलब 2 या 3 स्टेक्स जितने भी इसमें बन जाएंगे वो हैं, बोनलेस चिकन है। चिकन को मैरिनेट करेंगे। ये है मेरे पास, ऑप्शनल है, मैं सिर्फ कलर के लिए लगा रही हूँ, दैट्स इट। अदरवाइज उन्होंने वैसे वेजेस खाने नहीं है। प्याज है और शिमला मिर्च है। यहाँ है मेरे पास 1 चम्मच पिज़्ज़ा सॉस, 2 चम्मच केचप और 1 चम्मच है ये मायोनीज। इसको मैं इससे मैरिनेट करूँगी। ठीक है, सोया सॉस डालूँगी, क्योंकि ज़ाहिर है कासिम के लिए बना रही हूँ तो इसलिए थोड़ा पिज़्ज़ा सॉस और ये सब डाल दिया है ताकि उन्हें अच्छा लगे खाने में। और वेजेस तो वैसे भी वो रिमूव कर देंगे, नहीं खाएंगे। फिर अब मैं इसको इस तरह अपनी स्क्वर्स पे लगा के अंडा लगाऊंगी, ब्रेड क्रम लगाऊंगी और हम इनको फ्राई करते हैं। और फिर कासिम साहब को सरप्राइज देंगे, क्योंकि कासिम बहुत दिनों से कह रहे थे, लेकिन जाहिर है टाइम कम होता है, गैस लोड शेडिंग और ये सब, ऑफिस स्कूलिंग, तो इस वजह से मैंने कहा चलो आज सुबह सुबह बना के कासिम को दे देती हूँ। अच्छा भाई, कासिम की तो स्टेक्स बिल्कुल रेडी हो गई हैं। और कितना खूबसूरत वेजीज का, और सिर्फ कलर ब्रेक करने के लिए मैंने वेजीज लगाए थे, शिमला मिर्च और अनियन, बस दैट्स इट। बिकॉज कासिम तो नहीं खाते हैं तो हम लोग खा लेते हैं वेजेस। मैं इसके साथ थोड़े राइस वगैरह सर्व करती हूँ जब मैं अपने लिए बनाती हूँ, तो उसमें हल्का सा स्प्रिंग अनियन और शिमला मिर्च डाल देती हूँ, दैट्स इट। ब्लैक पेपर डाला, सोया सॉस डाला और राइस के साथ सर्व कर दिया। फ्राइज़ बना लेती हूँ, बट अभी कासिम के लिए बनाए हैं तो इसलिए मैंने इसके साथ फ्राइज़ या कुछ भी इस तरह नहीं बनाया, राइस सर्व नहीं किए। चलो कासिम को देते हैं और सरप्राइज़, और उनसे पूछते हैं कि कैसी बनी है।